नेपाल में इतनी खतरनाक बाढ़ इसलिए आई है, सोचो ये नीचे है नेपाल जिसमें मकान और बाजार है और ऊपर है तिब्बत जिसमें बर्फ और पहाड़ है। ये है लेंदी नदी जो आगे जाके गोटे कोसी नदी से जाकर मिलती है। ऊपर पहाड़ पर टिका हुआ था ग्लेशियर जिसे मिट्टी गोंद की तरह चिपकाई हुई थी और 26 अगस्त को ये ग्लेशियर टूट गया। ये ग्लेशियर टूट के लेंदी नदी में गिरा और यहाँ एक डैम बन गया। इस डैम के पीछे पानी जमा होता गया जिससे ये ग्लेशियर पूरी तरह टूट गया और रुका हुआ पानी इतनी तेज नीचे आया जिससे लोगों को पता ही नहीं चला और थोड़ी ही देर में नेपाल पूरी तरह बाढ़ की चपेट में आ गया।